अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम योर होस्ट अहमद हसन एंड यू आर वाचिंग डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। फ्रेंड मेरे सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, फिटफाट होंगे। आज की इस वीडियो में हमने एक पीसी रेडी किया है मिराजुद्दीन भाई के लिए, और ये फैसलाबाद से ही है। फैसलाबाद से इन्होंने हमसे कॉन्टैक्ट किया और एक पूरा पीसी इन्होंने बिल्ड करवाया हमसे। पहले भी हमसे ये पीसी लेके जाते रहे हैं, और इस वक्त इन्होंने जो हमसे पीसी रेडी करवाया, आपको बताते हैं इसके अंदर हमने कितनी हार्ड यूज़ किया, कौन सा प्रोसेसर है, कौन सा ग्राफिक कार्ड है। और मिराजुद्दीन भाई से पूछते हैं कि इनका जो हमारे साथ एक्सपीरियंस रहा है वो कैसा रहा है, और इनको कैसी प्राइस लगी है हमारी। आपको प्राइस के बारे में भी बताते हैं, और अगर आपने कोई भी बिल्ड हमसे लेनी है तो आप रब्ता करके बाय कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये हम आए थे अहमद भाई के पास, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। बड़ी अच्छी प्राइस दी है हमें इन्होंने, और ट्रस्टेबल बंदे हैं। जो जो चीज़ें बताई थी 100% वही चीज़ें हमें दी हैं। और मैं आपसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग भी विज़िट करें। बहुत अच्छा ट्रस्टेबल अहमद साहब से, इनसे कॉन्टैक्ट करें, इनसे पीसी बिल्ड करवाएं। गेमिंग के लिए बहुत अच्छे पीसी बनाते हैं। अल्लाह हाफिज़। अच्छा जी, अब बात करते हैं इसके अंदर जो स्पेक्स हमने इस्तेमाल किए हैं वो कौन कौन सी स्पेक्स हैं। इसके अंदर हमने जो सबसे पहले बताते हैं प्रोसेसर यूज़ किया है, वो है Ryzen 5 3600, 6 और 12 थ्रेड वाला प्रोसेसर है। जो मिड बजट गेमर्स हैं वो ये रब्ता करके बाय कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास दूसरे प्रोसेसर भी पड़े हैं, 8400, 7500, 7750। इसके अलावा दूसरे प्रोसेसर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा इसके अंदर हमने जो मदरबोर्ड इस्तेमाल किया है वो है B450 ASUS के अंदर ड्रैगन का इसके अंदर मदरबोर्ड है। आपको पूरी उसकी डिटेल मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन के अंदर आप देख सकते हैं। इसके अलावा 128 GB हमने इसके अंदर M.2 यूज़ किया NVMe, और 500 GB की हमने दो हार्ड इसके अंदर इस्तेमाल किए हैं। 500 की यानी कि 1 TB की आपको इसके अंदर हार्ड देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा इसके अंदर हम रैम की बात करें तो इसके अंदर हमने जो रैम इस्तेमाल किया है वो है 16 GB की रैम DDR4 है, 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम है। टीम ग्रुप का ये ब्रांड है, और 1 ईयर वारंटी के साथ आपको ये रैम देखने को मिल जाएगी। रैम के बाद कूलर हमने जो इस्तेमाल किया वो इसके अंदर हमने स्टोक कूलर इस्तेमाल किया है। और केसिंग की बात करें तो इन्फिनिटी एम जो आपको मैंने दिखाई थी लास्ट वीडियो में, वो वाली यूज़ किया है। सामने इसके फ्रंट पे एलईडी भी लगी है, वहाँ इसका टेम्परेचर वगैरह भी शो हो जाता है। आपने जस्ट सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है और आप इसके ऊपर जीपीयू का और अपने सीपीयू का टेम्परेचर देख सकते हैं। पावर सप्लाई की बात करें तो इसके अंदर हमने 600 वाट की पावर सप्लाई यूज़ की है। PSU कूलर मास्टर की पावर सप्लाई है, 80+ ब्रॉन्ज के अंदर है, और बहुत अच्छे रेट में हमने बाइक को दी है। इसके अलावा ग्राफिक कार्ड की बात करते हैं तो उसके अंदर मैंने RTX 2070 कार्ड यूज़ किया, गीगाबाइट का ट्रिपल फैन के अंदर। ये 8 GB का कार्ड है, DDR6 है, 256 बिट है, आपको बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है। और इसके अलावा एनवीडिया का ये ब्रांड है, और आपको चलने में कोई मसला नहीं आएगा, आपकी 2-4 साल ये कार्ड निकाल जाएगा। इसके अंदर डिस्प्ले की बात करें HDMI और DP पोर्ट्स इसके अंदर अवेलेबल हैं। इस तरह ये पूरा पीसी हमने मिराजुद्दीन भाई के लिए रेडी किया है। आप बताते हैं कि इसके अंदर हमने जो कंपोनेंट्स इस्तेमाल किए उनकी क्या प्राइस है, क्या स्पेसिफिकेशन है। मैं बताता चलूँ कि बाइक का मेन पर्पस गेमिंग है, इन्होंने गेमिंग करनी है, लाइव स्ट्रीमिंग करनी है। इस वजह से इन्होंने ये पीसी लिया, और इसके ऊपर जितनी भी गेम्स आ चुकी हैं अभी तक की वो सारी हाई सेटिंग पे, अल्ट्रा सेटिंग पे, मीडियम सेटिंग पे सारी गेम्स इसके ऊपर चल सकती हैं। टेकन 8 वगैरह हो गया, इसके अलावा RDR2 हो गया, कॉल ऑफ ड्यूटी हो गया, सारी गेम्स इसके ऊपर आप आसानी चला सकते हैं। इसके अंदर जो प्रोसेसर लगा वो हमने इसके अंदर इस्तेमाल किया है 18,000 का, 18,500 का सॉरी। इसके अलावा हमने इसके अंदर जो मदरबोर्ड यूज़ किया है वो भी 18,000 का हमने यूज़ किया है। 128 GB NVMe 3000 की, 500 GB की जो दो हार्ड हमने इस्तेमाल किए हैं, 2-2 हज़ार रुपये की, 4 हज़ार रुपये की हार्ड बनती हैं। इसके अलावा रैम हमने इसके अंदर जो यूज़ की है वो हमने 8000 की ऐड की है। पावर सप्लाई 8500 की, केसिंग हमने इसके अंदर 15,500 रुपये की ऐड की है। इस तरह पूरा बजट ये 145 के राउंड अबाउट बन रहा है, लेकिन हमने फिर भी डिस्काउंट करके भाई को 140 का ये पीसी दिया है, जिसके अंदर ये सारी चीज़ें शामिल हैं। और इसके अलावा एलसीडी वगैरह इन्होंने अभी बाय करनी है, तो वो उसका बाद में रिव्यू दे देंगे। तो वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि अगर आप कोई चीज़ बाय करना चाहते हैं, अगर आपको कोई ट्रस्ट इशू है, तो आप हमारी शॉप पे फिजिकल आके, हमारे स्टोर पे फिजिकल आके चीज़ बाय कर सकते हैं। और अगर पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी कहीं भी चाहिए, आप पाकिस्तान की किसी भी जगह, किसी भी सिटी, किसी भी शहर, किसी भी गाँव, कहीं भी रहते हैं, तो आप ऑल ओवर पाकिस्तान डिलीवरी मंगवा सकते हैं। कैश ऑन डिलीवरी भी अवेलेबल है। इसके अलावा फुल पेमेंट अगर आप करते हैं तो तब भी आपको डिलीवरी मिल जाएगी। ऑल ओवर पाकिस्तान डिलीवरी अवेलेबल है। इसकी वारंटी की बात करें तो इसकी ग्राफिक कार्ड की जो वारंटी है वो 15 डेज है। इसके अलावा बाकी वारंटी जो है वो आपको 6 मंथ की देखने को मिल जाएगी। जो रैम है उसकी आपको 10 मंथ की वारंटी देखने को मिलेगी। तो इसके अलावा हमारे पास और भी पैकेजेस पड़े हैं, और भी ग्राफिक कार्ड्स पड़े हैं, पीसी बिल्ड्स पड़े हैं। जिस तरह मिराजुद्दीन भाई ने हमसे रब्ता किया, आप भी रब्ता करके बाय कर सकते हैं। किसी भी किस्म की कोई भी चीज़ की ज़रूरत हो गेमिंग के रिलेटेड, तो आप रब्ता करके बाय करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।